नारायन नारायन, आज का विशय है भगवान से अनुसंधान रखे बहुत दिन पहनते पहनते जूता फट जाता है तब उसे कितना ही दुरुस्त करो वह बार बार फटता ही रहता है यही बात शरीर की भी है शरीर जीरन होने पर उसमें कुछ न कुछ बिमारी होती ही रहती है हाँ, दुरुस्त किये हुए जूते का कोई कीला यदि पाउं में चुबने लगे तो जरूर ध्यान देना चाहिए वैसे ही बिमारी के कारण मन को वेदना होने लगी तो सावधान होना चाहिए और उसका असर मन पे न होने दे अपनी बिमारी से अपने बुढ़ापे से लाब उठाना चाहिए कोई चतुर सुन्दर ग्रहनी जैसे चोकर से कुछ मिश्टान बनाती है वैसे ही हमें अपनी बिमारी से भगवान का अनुसंधान बनाई रखना सीख लेना चाहिए तो उसे जचेगा नहीं वह गोते लगाएगा डुपकियां लगाएगा टेडा मीडा तैरेगा वैसे ही भगवान के अनुसंधान में रहें तो ग्रहस्ती में मजा आएगा किसी भी वस्तु को एक बार पहचान लेने पर उससे डर नहीं लगता विश्यों को जब तक हम पहचानते नहीं तब तक वे हमें कश्ट पीडा देते हैं इसलिए जो जो बाते होती रहती हैं वे सब भगवान की इच्छा से ही होती रहती हैं ऐसा मान कर हम अपनी वृत्ती को नियंतरित रखने का प्रत्न करें परमार्थ में हम स्वयम ही बाधा बनते हैं हमारी वृत्ती जहां जहां जाती है वहां वहां भगवान का निवास होता है अतह वृत्ती चाहे कौन सी भी निर्माण हो यदि हम उस समय भगवान का स्मरन करें तो वृत्ती तुरंत मिट जाएगी या शथल हो जाएगी हम सदा अपने उपास से देवता का स्मरन करते रहें उनके चर्णों पर माथा टेके और उनकी अनन्य भाव से प्रार्थना करें कि हे भगवान तुम में लीन होते समय बाधा बनकर आने वाले विशय तुम्हारी कृपा के बिना नहीं हट सकते आज तक मैंने संसार का अनुभव लिया है अब मुझे अनुभव होने लगा है कि तुम्हारी प्राप्ती के बिना किसी से भी सुख प्राप्त नहीं होगा फिर भी मेरी वृत्ती ही बाधा बन रही है मेरे अपने अग्यान के कारण ही मैं अपने लिए बाधा बन रहा हूं फिर भी तुम्हारा यानि प्रयाय से मेरा ही ग्यान मुझे हो और उसके कारण मैं तुझे देख पाऊं यही मेरे जीवन की अंतिम इच्छा है यह इच्छा तुम्हारी कृपा के बिना पोर्ण नहीं हो सकती इसलिए हे भगवान ऐसा उपाए करो कि जिससे मेरा मन तुम्हारे चरणों में लीन हो संसार में मुझे अब इस से अधिक कुछ नहीं चाहिए अब तो मैं तुम्हारा हो गया हूँ इसके बाद जो भी होगा वह तुम्हारी ही इच्छा है ऐसा मान कर ही मैं जीवन वैतीत करूँगा और तुम्हारा नाम समरन करने का अत्यधिक प्रयास करूँगा तुम मुझे अपना मानो नारायन नारायन